नागरिक चिकित्सालय करसोग की ऐतिहासिक पहल। 1 साल से आईजीएमसी शिमला में वेंटिलेटर पर रखे मरीज को सफलतापूर्वक नागरिक चिकित्सालय करसोग के वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया। अब यह मरीज नागरिक चिकित्सालय करसोग के डॉक्टरों की निगरानी में वेंटिलेटर पर रहेगा। यह मरीज करसोग के समीप नोवा गांव से संबंधित है। दुर्घटनावश इसके फेफड़ों की नसें नष्ट हो गईं और इसके जीवित रहने के लिए अब वेंटिलेटर ही एकमात्र सहारा होगा। इस मरीज के परिजनों को शिमला में इलाज करवाना लंबे समय होने के कारण बहुत मुश्किल हो रहा था। आईजीएमसी में वेंटिलेटर क्रिटिकल मरीजों को उपलब्ध करवाया जाता है और प्राथमिकता नौजवान और बच्चों को दी जाती है, और लंबी बीमारी के मरीजों को वेंटिलेटर उपलब्ध करवाना एक बड़ी चुनौती रहती है। इस मरीज और परिवार को राहत देने के लिए नागरिक चिकित्सालय करसोग की टीम पिछले कुछ महीनों से सुनियोजित तरीके से तैयारी कर रही थी। सबसे पहले ऑक्सीजन सप्लाई सुनिश्चित की गई। उसके बाद शिमला से इंजीनियर बुलाकर 5 सालों से बंद पड़े वेंटिलेटर को ठीक करवाया गया। इमरजेंसी सेक्शन में एक आईसीयू सेटअप किया गया और नागरिक चिकित्सालय गोहर से एनेस्थीसिया विशेषज्ञ बुलाकर अस्पताल टीम को वेंटिलेटर का डेमो दिया गया। तत्पश्चात नागरिक चिकित्सालय करसोग से एक डॉक्टर, 2 स्टाफ नर्स और ओटीए को बारी बारी आईजीएमसी शिमला आईसीयू ट्रेनिंग पर भेजा गया और वहां इस मरीज की देखरेख को बारीकी से समझा गया। इसी बीच नागरिक चिकित्सालय करसोग से खंड चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर गोपाल चौहान जी आईजीएमसी शिमला की आईसीयू टीम के डॉक्टरों, आईजीएमसी के सीनियर मेडिकल सुपरिटेंडेंट और मरीज के तीरमीदारों के लगातार संपर्क में रहे। दिनांक 22 मई को शिमला से वेंटिलेटर चेक करने के लिए इंजीनियर बुलाए और नागरिक चिकित्सालय गोहर से एनेस्थीसिया विशेषज्ञ को बुलाया गया ताकि मरीज को शिफ्ट करने से पहले प्रत्येक उपकरण की गहन जांच की गई। आईजीएमसी टीम मरीज के परिजनों के समन्वय से 23 मई को एक डॉक्टर और ओटीए को नागरिक चिकित्सालय करसोग से सुबह आईजीएमसी भेजा गया ताकि उनकी देखरेख में मरीज वेंटिलेटर वाली एम्बुलेंस में सही सलामत नागरिक चिकित्सालय करसोग पहुंचाया जा सके। उधर नागरिक चिकित्सालय करसोग में डॉक्टर कृतिका जी मेडिकल स्पेशलिस्ट की अध्यक्षता में एक टीम गठित की गई, जिन्होंने एनेस्थीसिया विशेषज्ञ की देखरेख में मरीज को गाड़ी से वेंटिलेटर में शिफ्ट करके उसको स्टेबल करके इलाज शुरू किया। ये टीम भविष्य में इस मरीज को आईसीयू के वेंटिलेटर में इलाज और मॉनिटर करेगी। खंड चिकित्सा अधिकारी करसोग डॉक्टर गोपाल चौहान जी ने बताया कि आज का दिन ऐतिहासिक है क्योंकि पहली बार आईजीएमसी शिमला से नागरिक चिकित्सालय के वेंटिलेटर पर कोई मरीज शिफ्ट हुआ है, और उन्होंने भरोसा दिलाया कि नागरिक चिकित्सालय करसोग की टीम इस मरीज के इलाज और देखरेख में कोई कसर नहीं छोड़ेगी।